हेलो गाइस, तो ये देख रहे हैं ये कार कैसा है। बिल्कुल पुराने ज़माने का यूनिक पीस। फ़र्क इतना है कि मैं इसे इंजन खोल के नहीं दिखा सकता। और अभी सनरूफ है ऊपर, ये देखिए सनरूफ साथ में मस्त है। वो काली है, केवल मॉडिफाई करने की ज़रूरत है बस। और ये बिल्कुल तो चमकेगा ना। और इसमें लोगो देख लीजिए। मुझे तो उतना भी नहीं, पता नहीं, बाद में मैं देखूँगा। कोई है नहीं, कोई बोलेगा भी मुझे, मैं निकल लेता हूँ यहाँ से। और यहाँ देख सकते हैं ट्रकोन का सर्विस सेंटर, जो कि नया था काम से। और मैं निकलता हूँ। लाइक और सब्सक्राइब दिस वीडियो।